हे गाइस, मेरा भी नवीन, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियल मी C55 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को ऑफ करना चाहते, बंद करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप क्या करेगा, सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आपको सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको जीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको नीचे में फ्रीक्वेंसीज वाला ऑप्शन दिया जाता है, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। तो आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस वाला ऑप्शन दिया जाता है। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन होगा तो आप यह ऑप्शन को ऑफ कर दीजिएगा, बंद कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड बंद हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। तो इस टाइप से आप कीबोर्ड साउंड को ऑफ कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।